नमस्कार, मैं हूं अंकुर गोस्वामी आपके साथ लोकहित की आवाज में आपका स्वागत है। आइए रुक करते हैं खबर की ओर। इससे पहले यदि हमारा चैनल आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को टच करना ना भूलें। सिरोंज के ग्राम चाटोली में गुरुवार को नव दुर्गा उत्सव समिति के अध्यक्ष अरुण डांगी द्वारा ग्राम चाटोली में पैदल चुनरी यात्रा का आयोजन किया गया। चुनरी यात्रा से 600 से 700 भक्तजनों की संख्या में भीड़ जुटी। यहां पैदल यात्रा गांव के श्री भैरव बाबा मंदिर से प्रारंभ होकर गांव के अन्य मंदिरों से होते हुए 3 किलोमीटर दूरी पर स्थित श्री नरसिंह बाबा मंदिर पर समाप्त हुई। इस दौरान अवसर पर समिति सदस्य पुजारी शिव नारायण शर्मा, राजवीर दांगी, उपाध्यक्ष रामवीर दांगी, केशव दांगी, सुनील प्रजापति एवं अन्य भक्तजनों ने शामिल होकर चुनरी यात्रा को सफल बनाया। सिरोंज से कैमरामैन आशु खान के साथ अनिल यादव की रिपोर्ट।